Okay, so today our topic of study is plastic welding and manufacturing technology, 4th SEM plastic welding. And with this topic, there will be the end to the unit 3 of your syllabus. Okay, and we do plastic welding introduction. Haji, sorry. Sir, is unit ka notes? I will send you. Okay, I will send you on your WhatsApp number. Yes. Okay, and this PPT will be sent to you. Okay, this is a thermoplastics introduction. This thermoplastics can easily be welded and can regain their shape after heating. Most commonly welded plastics are PVC, polyethylene, acrylics, etc. They are welded by melting the surface to be joined, allowing them to solidify as they solidify. The methods for joining plastic components can be divided into 3 major categories. Okay, the method of joining plastic components which can be done are, that is, mechanical joining, adhesive bonding, and welding. Is it clear to you all? Is this clear till here? अपन जो है थर्मोप्लास्टिक्स कैन बी इजीली उनको इजीली वेल्ड कर सकते हैं और मेनली क्या होता है पीवीसी होता है एक्रेलिक होता है पॉलीथीन होता है इनकी वेल्डिंग करते हैं और इनके जो मेथड होता है मैकेनिकल होता है एडिशन बॉन्डिंग होती है और वेल्डिंग होती है ये 3 तरीके होते हैं इनको 3 कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं अपन हाउ वी कैन डू दैट ओके नाउ अदर वन इज दिस मैकेनिकल जॉइनिंग नाउ मैकेनिकल जॉइनिंग में आपका आ जाता है मैकेनिकल फास्टनर्स कैन जॉइन टू कंपोनेंट्स क्विकली यूज ऑफ मेटालिक और पॉलीमरिक स्क्रू स्नैप फिट प्रेस फिट दीज आर मैकेनिकल जॉइनिंग प्रोसेसेस एंड दैट दे डू नॉट प्रोवाइड लीक टाइट जॉइंट्स लीक टाइट जॉइंट्स इतने अच्छे प्रोवाइड नहीं करते मैकेनिकल जॉइनिंग से क्या आप उसमें से प्लास्टिक के अंदर अपन कर दें कि लीक ना हो आपका ठीक है और देन वी हैव दिस एडिसिव जॉइनिंग नाउ द अदर वन इज एडिसिव बॉन्डिंग एंड एडिसिव इज प्लेस्ड बिटवीन द पार्ट्स इट सर्व्स एज द मटेरियल दैट जॉइंट्स द पार्ट एंड ट्रांसमिट्स लोड प्रोवाइड गुड प्रॉपर्टीज एंड फुली साउंड जॉइंट्स बट दे आर डिफिकल्ट टू हैंडल एंड स्लो टू क्योर दिस इज एडिसिव बॉन्डिंग And then we have welding. In welding, heat is melt or soften the polymer at the interface to be welded. अपन क्या करते हैं जहां पर हीट कर देते हैं जहां पर वेल्ड करना होता है वो सॉफ्ट हो जाता है उसको चिपका देते हैं ठीक है The welding can be used to produce bonded joints with the mechanical properties that approach those of parent material. तो mechanical properties match होनी चाहिए welding के केस में तभी हो सकता है bonding. Then only it is possible. एडिशन बॉन्डिंग में अच्छा साउंड जॉइंट्स प्रोड्यूस होते हैं बट दे आर डिफिकल्ट टू हैंडल एंड स्लो टू क्योर टिल हियर इट इज क्लियर टू यू ऑल प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट एवरीवन टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस नाउ वी हैव क्लासिफिकेशन The classification of plastic welding. The welding process are classified by heating method that is used. अब heating method के ऊपर classify कर सकते हैं. Two general methods are external heating, internal heating. External heating में आता है. It rely on convection and conduction to heat the weld surface. Then second one is hot gas extrusion, implant resistance welding, implant induction. And the third one is internal heating. It rely on conversion. It rely on conversion of mechanical energy into heat to surface friction. Further divided into internal mechanical, internal electromagnetic, heating, ultrasonic, friction, and laser. Internal heating में आता है. It rely on conversion of mechanical energy into heat to surface friction. Further divided into internal mechanical, internal electromagnetic, heating, and ultrasonic, friction, laser. So these are techniques which have been used here. Sir,
इम्प्लांट वर्ड का मीनिंग क्या होगा यहाँ पे सर? इम्प्लांट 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 रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस एक मिनट इंडक्शन करंट करंट इम्प्लांट कर सकते हैं अपन, करंट पास कर दें, इम्प्लांट मतलब पास करना है, करंट पास करके अपन हीट कर सकते हैं, होता ही है नॉर्मली एक्सटर्नल हीटिंग से, करंट करके हीट कर दिया आपने, दैट इज इम्प्लांट इंडक्शन। ठीक है, कन्वेक्शन कंडक्शन होता है ना, कन्वेक्शन मतलब आपका पानी के थ्रू हो रहा है, कंडक्शन में सेम सॉलिड के थ्रू हो रहा है, वेल्डेड सरफेस हो रहा है, एंड हॉट गैसेस एक्सट्रूजन इम्प्लांट इम्प्लांट रेजिस्टेंस वेल्डिंग। अब क्या करते हैं, आपने क्या करते हैं वेल्डिंग के अंदर देखा ना आपने, जैसे लोहा रहता है फॉर एग्जाम्पल, लोहे के अंदर दो पीसेस को अपन रखते हैं और उसमें से करंट पास कर देते हैं। अब करंट पास जब करते हैं तो क्या बीच में जो गैप रहता है वहां पे एयर रहती है, वहां पे स्पार्किंग होता है और स्पार्किंग हीट जनरेट होकर वेल्ड हो जाता है। सो दैट इज दैट कैन बी डन इन सम इन सर्टेन केसेस इन प्लास्टिक आल्सो, तो प्लास्टिक वेल्डिंग कैन बी डन, वी कैन इम्प्लांट इंडक्शन आल्सो इन सर्टेन केसेस in certain type of material. Okay, is that clear? Yes, sir. Now this is a type of hot plate welding. The process applies heat from the hot plate that is placed between the plastic surfaces to be bonded. The surfaces are pressed and fused together to form a strong joint. हॉट प्लेट्स आर मेड फ्रॉम एल्यूमिनियम अलॉयज, जैसे आपकी हॉट प्लेट्स होती है स्ट्रिप्स होती हैं, ये अपन हॉट प्लेट्स आर मेड फ्रॉम एल्यूमिनियम अलॉयज, नॉर्मली एल्यूमिनियम अलॉयज ही बनती हैं, लेकिन इनके अंदर प्लास्टिक मोल्डिंग कर लेते हैं। नाउ होल्डिंग फिक्स्चर, जैसे आप देखिए एक स्ट्रिप है आपकी, ठीक है, हीटिंग प्लेटन है, सील स्टॉप है, पार्ट है, मेल्ट स्टॉप है, ये इस टाइप की प्लेट क्या है, होल्डिंग फिक्स्चर के अंदर इसको रखा अपन ने, then heating plate inserted, ये heating plate को अपन ने ऐसा अंदर अंदर घुसा दिया, second इसमें third figure में देखिए, parts are pressed against the platen to melt edges, इनको अपने जोर से गर्म से press कर दिया, ज़्यादा ये मोटा है, यहाँ पर आपने इसको number three में press करके, and then it has been removed, इसको remove कर दिया आपने। Figure five में देखिए, parts are compressed, so edges fuse together as the plastic cools. इसके ऊपर जो प्लास्टिक है यहाँ पे जैसे ऐसे कूल होगा, इनको निकाला तो ये जो अंदर का बना आपका होल्डिंग फिक्स्चर ओपन, द बॉन्डेड पार्ट इन पार्ट इन द लोअर फिक्स्चर। क्या किया अपन ने, गर्म प्लेट ली एल्यूमिनियम की, इसको गर्म प्लेट को यहाँ रखा, इसको लेके कंप्रेस किया हीट करके, तो आसपास क्या था हुआ कि ये यहाँ से मेल्ट हो गया। अब जल्दी से आपने गई गर्म प्लेट निकाली और इसको लेके कंप्रेस कर दिया यहाँ पर। पार्ट फाइव के अंदर देखो आपने ये इसको जो गर्म प्लेट थी अंदर रखी थी, ये उससे क्या हुआ कि आसपास का जो ये था जॉइंट जहां से जॉइन होना था वो पिघल गया है ना, इनके हीट दी ना उसके प्लेट के थ्रू, इस प्लेट के थ्रू हीट दी है जो, हाँ इस प्लेट के थ्रू हीट दिया अपन ने, और जॉइंट जो था आपके एंड के जॉइंट जिनको जॉइन करना था वो पिघल गया, उसको जल्दी से कंप्रेस कर दिया, होल्डिंग फिक्स्चर ओपन लीविंग द बॉन्डेड पार्ट इन द लोअर फिक्स्चर एंड देन वी हैव फिक्स्ड इट। So this is how the joining of plastic material can be done, and this is called hot plate. Hot plate welding. Hot plate welding. गरम प्लेट रखी है उसके अंदर वेल्ड कर दिया and hot plate welding can be done. Okay, is this clear? यहाँ तक क्लियर है? ये डायग्राम से आपको ज़्यादा क्लियर समझ में आ गया होगा। Now for the second slide. Now this one is hot weld welding की applications होती है, polythene, pipe welding for gas line installation, fuel tank assembly for the automobile industry. ये इसकी applications थी पहले वाले की। Now we have this hot gas welding. Hot gas welding में क्या करते हैं? This process utilizes the heat of hot gases, usually air that has been heated by electric heating. एलिमेंट्स इन द वेल्डिंग गन, अपन हेयर ड्रायर होता है ना आपका हेयर ड्रायर, एक वो तरीका रहता है कि उसके अंदर से काफी ज्यादा हीट निकलती है तो हॉट गैस वेल्डिंग कर देते हैं प्लास्टिक की। दिस इज सिमिलर टू ऑक्सीएसलिन वेल्डिंग ऑफ मेटल्स, द ओनली डिफरेंस इज दैट
the open flame of oxidation and melting is replaced by a steam of hot gases. Compressed air, nitrogen, hydrogen, oxygen, or carbon dioxide is heated by an electric coil as it passes through a welding gun. अरे यहाँ पे कंप्रेस एयर का क्या यूज है? हाँ जी कंप्रेस एयर का क्या यूज है सर? कंप्रेस एयर का अपन जैसे कंप्रेस एयर नाइट्रोजन हाइड्रोजन कंप्रेस एयर यूज करने से ये रहता है कि इसमें अंदर यूज करते हैं अपन कंप्रेस एयर नॉर्मली टायर्स और ट्यूब्स के अंदर एयर को कंप्रेस करते हैं तो कंप्रेस होने से ज्यादा हीट अप फास्ट हो जाता है और उसमें इंप्यूरिटीज रहती हैं. आप कंप्रेस एयर एकदम से यूज करोगे तो प्लास्टिक जल्दी मेल्ट हो जाएगा. ये इसकी यूटिलिटीज हैं इसके इसके इस कंडीशंस में. नाइट्रोजन हाइड्रोजन ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड इज हीटेड बाय एन इलेक्ट्रिक कॉइल एज इट पासेस थ्रू अ वेल्डिंग गन. जितने भी गैसेज हैं कंबाइंड हो जाएंगी इलेक्ट्रिक कॉइल के अंदर. Yeah, application of hot gas welding. It is used to fabricate pipelines, bond liners, and a wide variety of vessels. Use. सर घर में किसी प्लास्टिक की वेल्डिंग कर सकते हैं सर? जैसे हमारे पास कोई प्लास्टिक पड़ा हुआ है. हाँ हाँ आप प्लास्टिक की वेल्डिंग कर सकते हैं ना. आप दो दो पीसेस को ज्वाइन करना है. जैसे बाल्टी टूट जाती है तो आपको दो पीसेस को ज्वाइन करना है. तो आप एक दो तरीके हैं. एक तो मैंने बताया ना हॉट प्लेट में क्या करो चाकू को गर्म करो दोनों जॉइंट जॉइंट के ऊपर रखो एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगा तो वो चिपक जाएगा. दूसरा ये भी हो सकता है आपका कि आपने वो उन दोनों को ज्वाइन किया आपने जो क्रैक पार्ट है प्लास्टिक का या बाल्टी का या टब का और उनको ज्वाइन करके आपने स्ट्रॉन्ग हीटेड स्ट्रॉन्ग वाला हेयर ड्रायर जो आता है ना बहुत स्ट्रॉन्ग हीट वाला हेयर ड्रायर आता है एक वो आपने उसके ऊपर अप्लाई कर दिया तो वहां से मेल्ट हो जाएगा. मेल्ट होके आपकी वेल्डिंग हो जाएगी. यू कैन डू इट एट होम आल्सो. प्रोजेक्ट्स जो आप लोग बनाते हो बनाओगे प्रोजेक्ट में यूज होता है हॉट वेल्डिंग गैस वेल्डिंग. लेकिन ये सर रिलायबल होगा स्ट्रांग? हाँ रिलायबल रहता है स्ट्रांग रहता है आपका. इजी टू यूज थर्मोप्लास्टिक कैन बी वेल्डेड इजीली. लिमिटेशंस स्लो मैनुअल प्रोसेस कैन नॉट बी यूज्ड इन मास प्रोडक्शन. ये इसके एडवांटेजेस हैं. आप इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए. ठीक है. नाउ वी हैव अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग. अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग भी होती है. दिस मटेरियल यूज्ड इन मैकेनिकल वाइब्रेशंस टू फॉर्म द जॉइंट. द वाइब्रेशंस आर हाई ऑफ फ्रीक्वेंसी. द पार्ट्स टू बी असेंबल्ड आर हेल्ड टुगेदर अंडर प्रेशर बिटवीन द ऑसिलेटिंग हॉर्न एंड एन इमूवेबल एनविल एंड आर सब्जेक्टेड टू अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशंस of frequency is 20 to 40 hertz kilohertz at right angles to the contact area. Alternating high frequency stresses generate heat at the joint interface to produce a good quality weld. Ultrasonic welding is divided into two major groups, near field, far field. The distance between the horn and the weld interface less than 6 mm se kam hoga to near field hoga and if it is more than 6 mm then it is far field. The distance between the horn and weld का मतलब सर? हाँ जी. Horn and weld. Horn मतलब जिस point को आपको जहाँ पे tool ले जाना उसको horn कह रहे हैं. Tool को कितने पास ले जाना है और जो interface है जहाँ पे weld करना है. भैया दो parts को weld करना है तो एक आप उसमें इस tool को लेके आओगे ना उसमें ultrasonic tool को. Next figure it will be clear what is horn and what is weld. Okay. Please take a screenshot of this ultrasonic welding. Sir, what ultrasonic welding in plastics? ये जो mechanical vibration, sir mechanical vibration from the joint ये sir हमको समझ नहीं आ रहा. हाँ हाँ उसमें भैया ये piezoelectric method का principle पे work करता है. इसमें एक tool रहता है आपका ultrasonic. उसके अंदर अपन जब इतनी high frequency देते हैं फ्रीक्वेंसी 20 टू 40 किलो हर्ट्ज की जो फ्रीक्वेंसी पास करता है वाइब्रेट करता है. वाइब्रेट इतना फास्ट करता है कि उसमें हीट जनरेट हो जाती है. इस मेथड को अपन यूज करते हैं. नेक्स्ट फिगर में देखिए आप. इसलिए ये है देखिए ये हॉर्न इसको हॉर्न कह रहे हैं और जिन पीसेस को ज्वाइन करना है वो यहाँ पे नीचे रख दिया. अगर ये 6 mm से कम है तो नियर हो गया
छह mm से दूर है तो फार हो गया, फार फील्ड, नियर फील्ड। क्लियर है? एनविल क्या है सर? एनविल क्या है सर? एनविल इसमें लिखा हुआ है ना, एनविल कहाँ पर? सबसे नीचे सर। एनविल जो उसको पकड़ता है भाई, होल्ड करता है प्लास्टिक पीसेस को, एनविल आपने देखा होगा ना, वर्कशॉप में देखा है एनविल होता है एनर्जी को कन्वर्ट करता है, ये बूस्टर है, देन सोनोट्रूड है साउंड एनर्जी का, इसके अंदर वाइब्रेशन होने लगते हैं 20-40 किलोहर्ट्ज। ये हॉर्न है आपका, जहाँ पे आपको रखना है, यहाँ पे दोनों प्लास्टिक रख दिए, प्लास्टिक मटेरियल जिनको आपको हीट करना, नीचे एनविल है, इन दोनों के बीच में एयर गैप आएगा और वेल्डिंग हो जाएगी आपकी। ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये आपका क्वेश्चन आ सकता है अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग एंड प्लास्टिक्स। ठीक है जी सर, स्क्रीनशॉट ले लिया? Have you taken screenshot? Yes, sir. Yes, yes, sir. Now this advantage is used in mass production because the welding time are relatively short. Application for both amorphous and semi-crystalline thermoplastics used to bond dissimilar materials. Inki limitation is the horn size is limited to design constant. The process and tool must be adapted for the materials to be welded. Iski applications aate hain food packaging. Food packaging mein dekha na aapne. क्या करते हैं वो उठा के ऐसा दबा देते हैं गरम करके, जो इसके जो पैकेट आते हैं ना आपके यहाँ, खारे चूड़ा के पैकेट जो आते हैं आपके, या स्नैक्स के जो पैकेट, किसान किसान वो खाता है, दे आर बी यूज्ड दिस अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग मेनली। नाउ द थर्ड वन इज फ्रिक्शन वेल्डिंग। I'm not getting Shivam Kumar. What are you saying? What are you saying? Sir, इसके पीछे वाले स्लाइड में, सर इसके पीछे वाले स्लाइड्स में जो लिमिटेशन है वो थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं। ये, this one? नहीं सर, इसके आगे वाला जिसमें लिमिटेशंस हैं। ये लिमिटेशंस? ये Yes, sir. The horn size jo hota hai iska is limited to design constraints and the process and the tools must be adapted for the materials to be welded. And the third one is constraints. Sorry. So constraints. Constraint matlab jo cheez rukawat hai dalti hai. Agar aapne uska size limited rehta hai horn ka, वो आप लिमिट भी कर सकते हैं, पतला ही हॉर्न रख सकते हैं, ज्यादा मोटा करेंगे तो प्लास्टिक वेल्डिंग होगी नहीं उसमें, उसको कांस्टेंट बोलते हैं। उसका डायमीटर 1 mm 2 mm ही रख सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा 4 mm, उससे ज्यादा डायमीटर आप रखोगे तो वो वेल्डिंग नहीं करेगा, ये कांस्टेंट हो गया उसका, उसमें करंट पास नहीं होगा उसमें, yes, उसमें वाइब्रेशंस नहीं होंगे प्रॉपर। अगर 3-4 mm से ज्यादा बड़ा हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, तो ये लिमिटेशंस होते हैं। The process and the tools must be adapted for materials to be welded. ठीक है, constant समझ गए आप? Shall I go to next slide now? Sir. Now this is friction welding. ये भी देखो आप mainly thermoplastic के लिए use कर रहे हैं. It's called spin welding. It's based on the same principle that employed for welding of metals. In this process, one of the threads is fixed while the other is rotated with a control angular velocity. When the parts are pressed together, friction heat causes the polymer to melt and the weld is created on cooling. The major welding parameters include rotational speed, friction pressure, forge pressure, weld time and burn off length. इसके अंदर four main vibrations variations आते हैं, that is linear welding, orbital welding, spin welding, angular welding. These are the four main variations. क्या किया उन्होंने, एक क्लैंप लिया, वर्कपीस को लिया और दोनों वर्कपीस को रोटेट करके जोर से दबा दिया, एकदम हीट करके, जैसा आप फिगर में देख सकते हैं।
this friction welding takes place. Is that clear? तो दोनों को साथ में घुमाया अरे दोनों को साथ में घुमा के दोनों को साथ में घुमा के प्रेस किया सर जो ये उनको दोनों को स्पिन करा स्पिन करके घुमा दिया एक साथ घुमा के स्पिन करके चिपका दिया क्लैंप वर्क पीस है रोटेटिंग वर्क पीस है वेल्डिंग सरफेस ऐसा बहुत तेज से अगर आप रोटेट करके करोगे तो हीट जनरेट होती है फ्रिक्शन की वजह से अब वहां पे फ्रिक्शन के से जो हीट जनरेट होगी वो अपने आप चिपका देगी ठीक है एडवांटेजेस हाई वेल्ड क्वालिटी एंड सिंप्लिसिटी ऑफ द प्रोसेस बहुत सिंपल प्रोसेस है आपका लिमिटेशंस है वन ऑफ द कंपोनेंट्स इज सर्कुलर एंड रिक्वायर्स नो एंगुलर अलाइनमेंट ये उस जगह ही एप्लीकेबल हो सकती है जहां पर सर्कुलर कंपोनेंट होते हैं और एंगुलर अलाइनमेंट नहीं होना चाहिए थर्मोप्लास्टिक मैनिफोल्ड्स फॉर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज के अंदर ये पॉसिबल है कुछ कुछ जगह पे बहुत कम यूज करते हैं Hope it is clear to you all. Yes, sir. अच्छा लगा ठीक लगा आपको It was very interactive section. Yes, sir.